अरे बहन, तुम क्यों उदास हो? क्या बताऊं भाई, कल से मुझे कुछ खाने को नहीं मिला है। मुझे बहुत भूख लगी है। अब मैं क्या करूं? सुनो बहन, गांव के सड़क पर बहुत सारे चने का दाना गिरा हुआ है। मैं वहीं से चने का दाना खाकर यहाँ बैठकर आराम कर रहा हूँ। सच में गांव के सड़क पे चने का दाल गिरा हुआ है? हाँ बहन, जल्दी जाओ, नहीं तो सारा चने का दाना दूसरी चिड़िया खा जाएंगी। मैं अभी जाती हूँ और चने का दाना खा कर आती हूँ। अरे, यहाँ तो कुछ नहीं है। सारी चिड़िया सारा दाना खा गई है। चलो थोड़ा आगे चलकर देखती हूँ। कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती है। आहा, अरे वाह, मुझे मिल गया एक चने का दाना। अब मैं भूखी नहीं रहूंगी। इसे लेकर चलती हूँ और एक अच्छी जगह बैठकर इसे खाऊंगी। अरे नहीं, यह क्या हो गया? मेरा चने का दाना तो इस लकड़ी के खुट्टे में गिर गया। अब मैं क्या खाऊंगी? लगता है किसी को बुलाकर लाना पड़ेगा इस चने के दाने को खुट्टे से निकालने के लिए। क्या बात है चिड़िया रानी, तुम मेरे पास क्यों आई हो? बढ़ई बढ़ई खुट्टा चीरो, खुट्टे में मेरे चने का दाना। क्या खाऊं क्या पीऊं, क्या लेके मैं घर जाऊं? मैं अपना जरूरी काम छोड़कर तुम्हारा चने का दाना खुट्टे से निकालने नहीं जाऊंगा। तुम यहाँ से चली जाओ। तुम मेरा चने का दाना खुट्टे से नहीं निकालोगे तो मैं जा रही हूँ राजा के पास तुम्हारी शिकायत करने के लिए। जाओ जाओ, तुम जैसी छोटी सी चिड़िया की बात कौन सुनेगा। ये तो चैन से सपनों में खोया है।